हेलो दोस्तों, आज हम खेलेंगे सर्वे सर्फर का एक नया गेम। इस गेम में आए हैं बहुत सारे नए फीचर्स। इस गेम में बहुत सारे नए फीचर्स आए और आज हम उनको कवर करेंगे इस वीडियो में। इन ब्लू बैटरीज को लेने से हमारी सर्फ बोट चार्ज होती है। और ये जो आप ये बड़ी बैटरी देख रहे हैं, इससे हमें डबल चार्जिंग मिलती है। जब हम स्क्रीन में डबल क्लिक करते हैं तब ये एक्टिवेट हो जाता है। और ये है बबल गन। इसको जंप करके अगर आप नीचे स्प्रिंट करोगे तो फिर ये आपको लॉन्ग जंप देगा, कुछ ऐसे। अब यहाँ पर जो आप ये देख रहे हैं, इससे हमारी बैटरी चार्ज होती रहती है। हम डबल क्लिक करके ऐसे सर्फ बोट को एक्टिवेट कर सकते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी स्कोर यहाँ पर डबल स्पीड से आगे बढ़ रही है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। मिलेंगे फिर कभी नई वीडियो में। क्यों बोल रहा हूँ? देखिए कि रेकॉर्डिंग है। हाँ, कि रेकॉर्डिंग है, देखिए आगे।